दोस्तों अगर आप भी जो है आईफोन 16 प्रो मैक्स में स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो है कर रहे हो और उसके अंदर जो है आवाज़ जो है रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, जो भी आप बोल रहे हो उसमें जो है रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, तो इसके अंदर जो है ना एक छोटा सा सेटिंग है, उसको आपको चालू करना पड़ेगा। फिर जो है आपका जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय जो भी आप बात करोगे, जो भी बोलोगे वो रिकॉर्ड होगा। तो कौन सा सेटिंग है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। ऊपर से जो है आपको स्क्रॉल करना है इस तरीके से और खाली जगह पे जो है दबा के रखना है। दबा के रखने के बाद जो है नीचे ऑप्शन आएगा ऐड कंट्रोल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग, इसी को आपको क्लिक कर देना है, ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो खाली जगह पे आपको क्लिक कर देना है स्क्रीन पे। अब जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन है ना, इसी पे आपको दबा के रखना है थोड़ा टाइम, और यहाँ पे जो है ऑफ रहता है। ठीक है, इसको ऑन कर देना, इसी पे क्लिक कर देंगे तो ऑन हो जाएगा। अब जो है आप कोई भी स्क्रीन में रिकॉर्डिंग करते हो ना, जो भी आप बात कर रहे हो आवाज़ है वो क्लियर जो है इसके अंदर आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, पहले ऑफ था इसीलिए।